हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइज आप सभी का स्वागत है मेरे को न्यू व्लॉग में। और देखिए दोस्तों, ये बाबा जी क्या बेच रहे हैं। क्या बेच रहे हो बाबा तुम? गरम कुर्ती, गरम पजामी। गरम कुर्ती, गरम पजामी। ये गरम प्लाजो। अच्छा, हाँ, नेट सूट, फ्रॉक, सारे बेच रहे हो। टी शर्ट। अच्छा, हाँ, मैं तो लेना रही हूँ। ना डेरी जाऊंगी। चलेंगे पापा, गुस्सा हो गया। तो देखिए दोस्तों, ये वाले बाबा आए थे कुर्ती देखने। पहले तो ये वगैरह कुर्ती ले ले, अब मैंने इनका पागल बना दिया। और देखिए मैं यहाँ सिलाई कर रही थी बैठ के। ये रही मेरी मशीन और मैं सूट सिल रही थी। ये देखिए, लेकिन अब सिलना छोड़ रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा मम्मी ने काम बता दिया मुझे। काम क्या बता दिया है, मम्मी की थोड़ी तबीयत खराब हो रही है। तबीयत क्या, अब सर्दी का मौसम है, सर्दी के मौसम में जुकाम, खांसी, बुखार होते हैं। तो चलिए गाइज, मैं उसी के लिए आप सभी को एक बहुत बढ़िया नुस्खा बताने वाली हूँ। तो जल्दी जल्दी से आप मेरी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर देना। और तो देखिए दोस्तों, आज मैं ऐसा नुस्खा बताने वाली हूँ जिसके सीने में दर्द होता है और जिसके मलगम वगैरह जमता है और खांसी ज़्यादा हो रही है, जुकाम खांसी, तो उसके लिए बहुत बढ़िया नुस्खा लेकर आई हूँ मैं। और देखो, सबसे पहले मैं अपनी मम्मी से पूछूंगी कि मेरी मम्मी को क्या क्या दिक्कत हो रही है। क्या हो रहा तुम्हें? देखिए दोस्तों, मेरी मम्मी को खांसी भी उठ रही है। तो अब मैं इनके लिए एक ऐसा नुस्खा बनाने वाली हूँ कि उसको पीते ही ना इनको एकदम से आराम लग जाएगा और थोड़ा बेटर फील करेंगी। रो मत ना। तो देखिए गाइस, अब मैं ये जो नुस्खा बनाने वाली हूँ मैं बताऊंगी कि ये कैसे बनेगा। तो ये बनेगा हमारे पान जो होते हैं ना, जो खाते हैं पान 420 का, 120 का उन वाले पान से हम एक नुस्खा बनाएंगे ऐसा, जिससे हमारे सीने की मलगम, खांसी जो भी है सब कुछ दूर हो जाएगी। तो ये मैंने 2 पान के पत्ते लिए हैं और इसके साथ में है हमारी हरी इलायची और ये हमारा जीरा। तो अब मैं सबसे पहले क्या करूँगी देखिए। तो सबसे पहले मुझे ये पान की जो पीस हैं ये कट करने हैं छोटे छोटे बारीक, जैसे हम साग काटते ना ऐसे मुझे पान के पीस काटने हैं बारीक बारीक। और मुझे ये पकाना है इसमें। हटाओ भाई मम्मी, अभी तो हमारे बर्तन भी यूं ही पड़े। ये मैं इस डोंगे में पकाऊंगी। गरम कुर्ती पिला जा। बाबा का मैंने पागल बना दिया। मैंने यूँ कह दी, मैंने ले ली। तो बस चलो, ये बहुत बात होगी। अब मैं लग जाती हूँ काम पे। सबसे पहले मुझे पान के पीस कट करने हैं, उसके लिए मुझे चक्कू की जरूरत पड़ेगी और हमारे पान की। तो सबसे पहले दोस्तों हमें पान के पत्ते धोने हैं। ये पानी है और ये हमारे पान के पत्ते हैं। मैं इनको पहले धो लेती हूँ। अब इनके छोटे छोटे बारीक बारीक पीस काटने हैं। आज ही मम्मी का मलगम दूर कर दूंगी मिनटों में। और गाइज, ये आपको तो पता है कि सर्दी है, सर्दी में कभी किसी को जुकाम, किसी को बुखार, तो ये लक्षण भी खतरनाक हो जाना है। तो उससे बचने के लिए बहुत बढ़िया उपाय है, बहुत बढ़िया नुस्खा है। अब मुझे ये पकाना है। धो लिया, इसमें पकाऊंगी मैं। ये रहा हमारा 1 गिलास पानी। जिसको ज्यादातर तो जो बुढ़े रहना है ना, बुढ़े यूं करे ना वे, उनके लिए बहुत बढ़िया है। अब मेरी मम्मी बुढ़िया हो रही है, मैं जब तक अपनी मम्मी के लिए बना रही हूँ। अब मैं पकाना आया, जब हमारा पक जाएगा फिर उसके बाद हम इसमें हरी इलायची डाल लेंगे, जीरा डाल लेंगे और ये हमारे कुछ लौंग। एक काम करूं, मगर इन्हें बाद में डाल लूंगी तो देखो दोस्तों असर नहीं दिखाने का। तो मैं पान के साथ में डाल देती हूँ हरी इलायची और जीरा और उसके साथ में लौंग। किशमिश खाली बनना है एक तो। ये हमारी लौंग है। मम्मी लिया नींबू लिया। ये हमें काढ़ा बनाना है, काढ़ा। दोस्तों, नींबू तो बहुत सारे भरे हैं, किसी भी चाहिए तो ले जाओ। 2 लौंग डालनी है। तो भी है, रसगुल्ले बने पड़े नींबू को। हाँ,
सारे बेकार हो गए। और 2 हरी इलायची डाल ली है। सही है। जो सही था वो निकाल दो ना। हाँ। मम्मी किशमिश खा लूं? मैंने एक दिन हलवा खवाएगी तो अपने दोस्तों को सूजी हाँ, का हलवा बना कर कमेंट में हलवे की नहीं आई है तो थोड़ी सी हमें अजवाइन भी डालनी है। ज्यादा मुझे पता है मम्मी, अजवाइन ज़्यादा गर्म रहा है। आज मेरी मम्मी को तो गर्म चीज़ों से वैसे भी परहेज है। जीरा है दो, मैं जीरा नहीं डालने की हूँ, गलती से वो मेरे से जीरे का नाम लिया गया। जीरा भी डालेगा? डाल दूँ? हाँ थोड़ा सा। चलो तो देखिए मैंने थोड़ा सा जीरा लिया है। इसके साथ में हमारा नींबू है। टोटका कर रही हूँ मैं, टोटका कर रही हूँ। जिसको अपने घर में टोटका करवाना हो वो मुझे संपर्क करे। मैं टोटका करने में बहुत परफेक्ट हूँ। ये ना पता आज के जमाने में भूल रहे हैं। आधा नींबू डालना मुझे। नो अब बताऊंगी, देखो कैसे करें हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने नींबू सारा डाल दिया है। ये हमारा नींबू सारा निचोड़ गया ना। अयो आधा बच रहा नींबू, इसका नींबू पानी बनाऊंगी ना, टोकटा करूंगी। बताऊं कैसे? भूत लूंगी अपने अंदर यूं कर गया मैं भूत ली पिपल की। कुछ ना आया भूत सब बकवास बाजी है। नींबू लगाओ अपने घर में, नींबू डालना, लौंग लगाओ, लौंग फेंको और जी क्या क्या मैं 2 कील लगाओ लोहे की, अड़गम सड़गम। आयु आएगा रात को आएगा 12 बजे। चलिए दोस्तों, बहुत बकवास बाजी कर ली। अब मुझे यूँ कड़ा बना लूँ मैं, नहीं तो मेरी मम्मी नो कहेगी मेरा मलगम सारा निकलवा हुआ है। जिसको भी ये काढ़ा बनाना है कृपया करके कमेंट में बता देना, मैं आप सभी के लिए ये काढ़ा बना दूंगी। फ्री सेवा है राखी की तरफ से, टेंशन नहीं लेना किसी बात की। जब तक मैं हूँ तो मेरे हुए दोस्तों आप कोई भी टेंशन मत लेना। मैं अच्छे नुस्खे बताऊंगी, भूत परे से छुटकारा पाने का इलाज बताऊंगी, सब चीज का उपाय बताऊंगी मैं। तो बस आप ज्यादा से ज्यादा मेरे चैनल पर बने रहना, मेरी वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट भी कर देना, शेयर भी कर देना और बता भी देना कि मैं कैसी लग रही हूँ, नटखट मतलब पागलपंती करती हुई। तो देखिए गाइज, अब मेरा काढ़ा बन के तैयार है। ये पहले 1 गिलास था और अब पकते मैंने आधा गिलास कर दिया। अब हमारा काढ़ा बन के रेडी है। इसको गिलास में छान लूं। ओ भोलेनाथ ने रखी धोखे में। चलो तो मैं कोयना में छान नहीं हूँ। लाइट की क्या बात है, इन्वर्टर न लग रहा, पंखा चलाओ। जिसको गर्मी लग रही है पंखा चलाओ। तो देखिए दोस्तों, ये रहा हमारा काढ़ा बन के रेडी है। ये रहा, पहले 1 गिलास था, 1 गिलास के बाद अभी आधा गिलास हो गया है। लो मम्मी आगे पकड़ो, आ जाओ। चलो तुझे भी ठंडा हो जाए तो पी लियो, ठीक है। तो देखिए गाइस, फाइनली मैंने कितना अच्छा नुस्खा बताया आप सभी को, जिसको भी नज़ला जुकाम खांसी होती है और उससे फिर बाद में हमारे सीने में मलगम जम जाता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो ये इसके लिए बहुत बढ़िया नुस्खा है। पान के पत्ते लेने हैं और इलायची और उसके साथ में अजवाइन, 2 लौंग और हमारा थोड़ा सा जीरा। तो इन सब चीज़ों को मिलाकर मैंने ये नुस्खा बनाया। आप सभी लोग भी ट्राई करना और देखना, क्योंकि इसका बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। तो चलिए गाइज, इसी के साथ हम अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। हमारे वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट में बताना आप सभी को मेरा ये आज का ब्लॉग कैसा लगा। मिलते हैं न्यू व्लॉग में। इसी के साथ दोस्तों, अभी के लिए दोस्तों बाय बाय।